नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल मिलन एक्यूप्रेशर थेरेपी में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं सेल्फ ट्रीटमेंट एक्यूप्रेशर, जो सीने में जलन, डकार तथा बेचैनी के बहुत ही बढ़िया एक्यूप्रेशर पॉइंट हैं। सीने में जलन, डकार तथा बेचैनी ये सभी लक्षण रक्त में गैसीय परिवर्तन के कारण होता है। हाइपर एसिडिटी के कारण जब गैस रक्त में मिल जाते हैं तो ये सब लक्षण आने चालू हो जाते हैं, जैसे सीने में जलन, डकार तथा बेचैनी आदि प्रॉब्लम हो जाते हैं। इन्हीं गैसीय परिवर्तन के कारण सीने तथा गले में जलन तथा सांस साथ में दर्द और बेचैनी महसूस होने लगते हैं और आगे चलकर यही एक सर दर्द बन जाता है जो माइग्रेन का रूप ले लेता है। तो ऐसी दशा में आइए हम आपको एक्यूप्रेशर ट्रीटमेंट बताने जा रहे हैं, जो सेल्फ ट्रीटमेंट है। आप अपने घर पे स्वयं लगा सकते हैं इसे बहुत ही आसानी से, तथा गैस तथा सीने में जलन तथा बेचैनी, दर्द जो भी है, इन सबको आप ठीक कर सकते हैं मात्र इन 4 पॉइंट को लगा करके। तो आइए हम बताते हैं ये लोकेशन तथा एक्यूप्रेशर पॉइंट कौन कौन से हैं। ये एक्यूप्रेशर पॉइंट हमारे राइट हैंड के राइट थम्स में आते हैं। आप देख रहे हैं राइट थम्स में एक मिडल में एक रेखा खींचेंगे सीधी, और इस जॉइंट से और इस जॉइंट के बीच में हम 4 पॉइंट लगाएंगे। ये 0 होगा, उसके बाद 1 2 3 4, उसके बाद ये होगा 5। ये 4 पॉइंट है, जिसमें से 1 और 4 को हम टोन करेंगे और 3 और 2 को हम शेडेड करेंगे मैग्नेट के द्वारा। तो इसके लिए चाहिए आपको एक पेपर टेप 1 इंची वाला, जो चौड़ी पट्टी वाली टेप है, ये चाहिए आपको, और चाहिए 4 मैग्नेट। ये मैग्नेट है। इसका पीला भाग, एक पीला भाग होता है, एक सफ़ेद भाग होता है। ये सफ़ेद हो गया, ये पीला भाग हो गया। हम 4 को टोन करेंगे और 1 को भी टोन करेंगे। ये पॉइंट हम लगाएंगे इस पेपर पे ऐसे। सफ़ेद वाला भाग हम टच कराएंगे, पीला वाला भाग हम बाहर रख रहे हैं, जो स्क्रीन से हमारे टच होगा। ये टोन होगा, और शेडेड के लिए हम पीला वाला भाग पेपर में लगाएंगे और सफ़ेद वाला भाग ऊपर रखेंगे, इस तरह से आप देख रहे हैं। और फिर हम इस पॉइंट पर, जो आप देख रहे हैं, इस पॉइंट पे लगाएंगे। ये ऊपर वाला पॉइंट 4 है, ये नीचे वाला पॉइंट 1 है। ये हम टोन करेंगे, और बीच वाला जो 2 पॉइंट हैं 2 और 3, इसको हम शेडेड करेंगे। इस पॉइंट को ऐसे लगाएंगे, जो टोन वाला पॉइंट है वो वाइट दिखेगा, और जो शेडेड वाला पॉइंट है वो पीला दिखेगा बाहर। इस तरह से हम ये पॉइंट लगाएंगे। ये 8 से 10 घंटे पॉइंट लगाने हैं, जिससे बहुत ही बढ़िया आराम मिलेगा आपको। किसी भी तरह का गैस, एसिडिटी, छाती में जलन, डकार, बेचैनी, माइग्रेन, इन सब के लिए ये बहुत ही अच्छा पॉइंट है। ये आप पॉइंट देख रहे हैं, सिर्फ ये राइट हैंड के राइट थम्स में लगेगा एक्यूप्रेशर पॉइंट। अब वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। नए हैं तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।